हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाले वीडियो में, जहां पर आज अपन एक सब्सक्राइबर हैं अपने उमा पवार। तो उन्होंने बोला था कि उनकी जो ओला है उनके के पीछे शॉकर अगर दबाते हैं, जैसे कि इनको ऐसे नीचे दबाते हैं तो धप धप की आवाज़ आती है। तो उन्होंने क्वेरी करी थी कि मेरे भी आती है क्या नहीं। तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं, जो भी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, जो भी इस वीडियो को देख रहा है, पहले तो सब्सक्राइब करें। अगर आप सब्सक्राइबर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और आपकी भी अगर ऐसी क्वेरी है तो मैं स्पेशली आपका नाम लेकर के वीडियो बनाऊंगा उस पॉइंट पर। हो सके तो कुछ भी आप कमेंट कर सकते हैं, मतलब ऑटोमोबाइल के संबंधित, तो कि क्योंकि अपना चैनल उसी से संबंधित है, तो आप कर सकते हैं। तो उसके रिलेटिंग वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा और आपका नाम लूँगा। हो सकता है खुशी हो, मेरे को तो खूब खुशी होती है जब कोई मेरे से पूछता है और वीडियो बनाने के लिए कहता है। लेकिन हाँ, उमा जी पवार ने पहले, जैसे दुष्यंत जी बाखर थे, उन्होंने बताया था, तो उनका भी एक क्वेरी थी तो उनकी वीडियो बनाई थी मैंने। तो अब उमा जी ने बोला है, तो उमा पवार का वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो अब अपन इनको दबा के देखेंगे कि मेरे भी शॉकर्स में से आवाज़ आती है या नहीं। तो अब ध्यान से सुनना। इसको सीधा कर दिया मैंने और अब आप आवाज़ सुन सकते हैं। कुछ जैसे स्क्वीज़ की आवाज़ आती है, जैसे ऐसे जब दब के उठता है शॉकर, और जब दबाते हैं तो धप धप की वैसे शॉकर्स में से नहीं आती है। लेकिन जो जब अपन दबाते हैं तो उसकी बॉडी जब नीचे आती है, जब ज़रूर बॉडी की आवाज़ आती है, लेकिन धपधपती नहीं आ रही। आप सुन लेना साउंड, आप जब देखेंगे, और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके ऐसी आवाज़ आती थी क्या, जैसे मैंने दबा के देखा है। तो ऐसी तो शॉकर्स में से कोई आवाज़ नहीं है, शॉकर्स तो सही हैं, कोई दबदब की आवाज़ नहीं आ रही, और केवल स्क्वीज़ की आवाज़ आ रही है, जैसे दबके उठते हैं तब ऐसे, जैसे नॉर्मल शॉकर्स में आती है। तो और किसी की क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और उमा जी पवार को मेरा थैंक यू, और जो उन्होंने मेरे को कमेंट करके बताया कि आप वीडियो बनाइए। ये प्रॉब्लम तो इतनी लगती नहीं, लेकिन हाँ, शॉकर्स में से आती है तो प्रॉब्लम हो सकती है, या बुश कट गया हो या फिर कोई ऑयल लीकिंग, कोई प्रॉब्लम आ रही हो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, और चैनल पर बने रहने के लिए